हाय दोस्तों, आज हम चले जलंध गांव जो कर्नाटका के गुलबर्गा सिटी में है। आज हम एक व्हीकल सीजिंग करना है जो 6 मंथ हेमी पेंडिंग है। और अपडेट के लिए फॉलो और सब्सक्राइब जरूर करना। आपके सपोर्ट के हमें ज़रूरत है, तो प्लीज़ सपोर्ट करे, सब्सक्राइब ज़रूर करना है। थैंक्स फॉर वॉचिंग।